What is Hooke's law? Hooke's law. That is in every interview, मतलब बहुत सारे इंटरव्यू में पीएससी के इंटरव्यू होंगे, आपके कॉलेज के इंटरव्यू होंगे, जो टेक्निकल इंटरव्यू होंगे, भाई ये क्वेश्चन बहुत ही मतलब पूछा ही जाएगा. क्यों पूछा जाएगा? क्योंकि पूरी सॉम इस लॉ पे बेस्ड है. पूरी सॉम स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल की एक एक चैप्टर आपका हुक्स लॉ से ही सॉल्यूशन करने वाले हो आप. तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ईजी भी है. ये हुक्स लॉ आपसे पूछा जाएगा, बेसिक क्वेश्चन है. हुक्स लॉ में क्या बोलते हैं कि फॉर, देखो इसके लाइन बाय लाइन आपको, पॉइंट बाय पॉइंट, वर्ड बाय वर्ड आपको हुक्स लॉ आना चाहिए. फॉर एन आइसोट्रॉपिक एंड होमोजेनस, आइसोट्रॉपिक होमोजेनस एंड लिनियरली इलास्टिक मटेरियल स्ट्रेस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्ट्रेन अप टू प्रोपोर्शनल लिमिट. स्ट्रेस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्ट्रेन अप टू प्रोपोर्शनल लिमिट. दिस लिमिट इज प्रोपोर्शनल लिमिट. ओके, इन सम बुक दे हैव राइट द इलास्टिक लिमिट, दैट इज देयर मे बी ट्रू फॉर माइल्ड स्टील बिकॉज इलास्टिक एंड प्रोपोर्शनल लिमिट is very close in the case of mild steel, but in some other material elastic limit and proportional limit are very far away from each other. So in that case proportional limit should be the answer. So best answer is proportional limit, not confused with elastic limit. You have to say for isotropic, homogeneous and linearly elastic material the stress is directly proportional to strain up to proportional limit. This is the complete definition of Hooke's law. Now if you say this statement of Hooke's law, then they will ask the second question, what is this isotropic means, my dear friend, and what is this homogeneous means, and what is this linearly elastic means. So you need to justify them, you need to say them, this is isotropic, this is homogeneous, and this is linearly elastic material. So these three words hum abhi isko discussion karne ja raha hu, ye teeno word ko, isotropic kya hai, homogeneous kya hai, aur linearly elastic material kya hota hai. Remember this is not elastic limit, this is proportional limit. Up to proportional limit Hooke's law is valid, and beyond them, beyond proportional limit Hooke's law is not valid. So remember this. Now this isotropic, what is this isotropic means, and what is this homogeneous means? Suppose this is isotropic. Now this is your homogeneous. Now पहले हम लोग isotropic देख लेते हैं, फिर हम लोग homogeneous को भी देखेंगे. तो isotropic क्या है बेटा? देखो isotropic, anisotropic, orthotropic जितने भी properties होते हैं ना, वो एक पॉइंट के अबाउट की प्रॉपर्टी है. दिस इज द प्रॉपर्टी ऑफ अ पॉइंट. ये पॉइंट के अबाउट में आइसोट्रॉपिसिटी डिफाइंड है. एक पॉइंट है, कोई भी मटेरियल इस पॉइंट पर आइसोट्रॉपिक है कि नहीं ये बताइए. होमोजेनिटी क्या है? इट इज अ बल्क प्रॉपर्टी. ये बल्क की प्रॉपर्टी है, पूरे कंप्लीट वॉल्यूम की बात होगी, यहां पॉइंट की बात नहीं होगी, यहां पूरे बॉडी की बात होगी. इन अ पर्टिकुलर डायरेक्शन, यहाँ पे देखो, यहाँ पे फिक्स क्या किया, अ पॉइंट इज फिक्स. एंड अगर आप होमोजेनिटी की बात करोगे, बल्क प्रॉपर्टी, इट मींस इट इज अ प्रॉपर्टी इन अ पर्टिकुलर डायरेक्शन. तो दिस इज योर होमोजेनस मटेरियल. प्रॉपर्टी इन अ पर्टिकुलर डायरेक्शन शुड बी सेम. If this property in a particular direction is same, then the material is called homogeneous. On every point, the property in a particular direction is same. We are not fixing a point. This is for the whole material. Only the direction is fixed. If in the x direction the property is same throughout the material, we are not considering about a small one point.
we are just dealing with the entire point inside the material. If the property is same throughout in a particular direction, then that material is known as homogeneous material. And what about this isotropic material? So for isotropic material, point is fixed. So for a fixed point, the property of the material, property is same in every direction. So my dear friend, what is the difference here? Come see, here we are fixing the direction. In a particular direction, the property is same in each and every, at each and every point. But here we are fixing the point. And we are saying the property is same in every direction. So this is the basic difference. Now, homogeneous ka matlab kya hai? Homogeneous ka matlab hai ki एक डायरेक्शन को फिक्स कर लो हर पॉइंट पे, उस डायरेक्शन में अगर प्रॉपर्टी सेम है तो उस डायरेक्शन के लिए हमारा मटेरियल कैसा है? होमोजेनस है। आइसोट्रॉपिक में क्या है? हम किसी एक पॉइंट को क्या करेंगे, हम किसी एक पॉइंट को फिक्स कर लेंगे और उस पॉइंट के सारे डायरेक्शन में देखेंगे कि भैया इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में अगर प्रॉपर्टी सेम है, हम लोग बोल देंगे कि इस पॉइंट पे ये मटेरियल आइसोट्रॉपिक है। समझ में आ रहा है? कुछ समझ में आ रहा है? एक एग्जांपल करके देखते हैं आइसोट्रॉपिक मटेरियल किसको बोलेंगे। फॉर एग्जाम्पल देखो, अगर कोई एक मटेरियल है, अगर मटेरियल है इसमें बहुत सारे पॉइंट्स हैं, ये पॉइंट नंबर वन, पॉइंट नंबर टू, पॉइंट नंबर थ्री, पॉइंट नंबर फोर, इस टाइप से बहुत सारे पॉइंट्स हैं हमारे पास। मुझे पता चेक करना है कि मैं पॉइंट नंबर वन को आइसोट्रॉपिक बोलूं कि ना बोलूं। तो मैं देखूंगा कि भाई पॉइंट नंबर वन पे एक्स डायरेक्शन में क्या प्रॉपर्टी है, तो पता चलेगा 5 मेगापास्कल प्रॉपर्टी की वैल्यू बेसिकली। y डायरेक्शन में 5 मेगापास्कल, x डायरेक्शन में 5 मेगापास्कल, z डायरेक्शन में भी 5 मेगापास्कल। नाउ सपोज पॉइंट नंबर 3 की बात कर रहा हूं, ये पॉइंट नंबर 3 है हमारा। पॉइंट नंबर 3 पे हमारा जो प्रॉपर्टी की वैल्यू है वो y डायरेक्शन में 3 मेगापास्कल, x डायरेक्शन में मान लो सपोज 3 मेगापास्कल और z डायरेक्शन में हमारा 3 मेगापास्कल है सपोज। और ऐसे करके बहुत सारे पॉइंट पे ऐसे इसी टाइप के सारे डायरेक्शन में से, अगर ये सारे ये जो मटेरियल है, अगर मैं पूछूं कि क्या ये वन पॉइंट पे आइसोट्रॉपिक है, बोला है हाँ, क्योंकि वन पॉइंट पे हमारा 5 मेगापास्कल 5 मेगापास्कल 5 मेगापास्कल। टू पॉइंट पे क्या ये मटेरियल, थ्री पॉइंट पे क्या ये मटेरियल आइसोट्रॉपिक है, बोला है हाँ, क्यों? क्योंकि थर्ड वाले पॉइंट पे 3 मेगापास्कल 3 मेगापास्कल 3 मेगापास्कल हर डायरेक्शन में क्या है प्रॉपर्टी सेम है। इसका मतलब हमारा ये मटेरियल दोनों पॉइंट पे क्या है, आइसोट्रॉपिक है। अगर ऐसा ही सीन हर पॉइंट पे बनने लगे, हर पॉइंट पे ये मटेरियल ऐसा ही सीन बनाने लगे, सपोज कि ये दूसरा वाला पॉइंट है, यहाँ पे मान लो कि 1 मेगापास्कल 1 मेगापास्कल 1 मेगापास्कल अगर है, ऐसा कुछ बन रहा है, तो हम ये बोलेंगे कि दूसरा वाला पॉइंट भी क्या है बेटा, आइसोट्रॉपिक है। और अगर ऐसा हर पॉइंट पे होने लगे कि हर पॉइंट पे मटेरियल आइसोट्रॉपिक है, देन हम लोग उस मटेरियल को क्या बोल देंगे, मटेरियल इज आइसोट्रॉपिक थ्रू आउट, हर पॉइंट पे आइसोट्रॉपिक है। मतलब हर पॉइंट पे आपको चेक करना पड़ेगा, देन यू कैन से कि दिस मटेरियल इज आइसोट्रॉपिक और नॉट। समझ में आ रही है बात, पॉइंट पे बात होगी। लेकिन अगर आप देखो हर पॉइंट पे, मतलब पॉइंट नंबर वन पे, पॉइंट नंबर टू पे, पॉइंट नंबर थ्री पे, अगर मैं पूरे इस मटेरियल की वजह से होल देखना चाहता हूँ, तो क्या ये मटेरियल होमोजेनस है क्या? ये वाला मटेरियल जो अभी मैंने बनाया, मान लो ये मटेरियल ए है, ए मटेरियल इज होमोजेनस और नॉट? नो, दिस इज नॉट होमोजेनस। व्हाई सो? बिकॉज इफ वी फिक्स द डायरेक्शन, देन द प्रॉपर्टी शुड बी सेम इन दैट डायरेक्शन ऑन ईच एंड एवरी पॉइंट। नाउ सी, इफ वी फिक्स एक्स डायरेक्शन, सो इन एक्स डायरेक्शन व्हाट विल हैपन, इन एक्स डायरेक्शन व्हाट विल हैपन, एट पॉइंट नंबर वन द प्रॉपर्टी इज 5 मेगापास्कल, एट पॉइंट नंबर टू द प्रॉपर्टी इज 1 मेगापास्कल, एट पॉइंट नंबर थ्री द प्रॉपर्टी इज 3 मेगापास्कल। सो व्हाट विल हैपन, द प्रॉपर्टी इज नॉट सेम इन अ पर्टिकुलर डायरेक्शन एट ईच एंड एवरी पॉइंट। सो दैट्स व्हाई दिस मटेरियल इज नॉट होमोजेनस, दिस इज ओनली आइसोट्रॉपिक मटेरियल। होमोजेनस व्हेन दिस मटेरियल बिकम होमोजेनस, सो सी इफ a material, suppose a given material like this 5 megapascal, suppose this 1 point, suppose this is 2 point and this is 3 point, so this is 5 megapascal, suppose this is also 5 megapascal, suppose this is also 5 megapascal, suppose y direction man, suppose this is 3 megapascal, this is 3 megapascal, this is 3 megapascal,
this is 3 MPa and suppose this is your 1 MPa. 1 MPa. 1 MPa. So if अगर मैं पूछूं कि क्या ये मटेरियल होमोजेनस है, बिल्कुल है, बिल्कुल होमोजेनस के नीचे लिखा हुआ है तो होमोजेनस होगा ही। कैसे होगा? तो अब देखो, किसी एक डायरेक्शन को फिक्स कर लो, y डायरेक्शन में देखना, 1 पॉइंट पे क्या प्रॉपर्टी है, 5, 2 पॉइंट पे 5, 3 पॉइंट पे 5 मेगापास्कल। इसका मतलब हर पॉइंट पे एक किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में मटेरियल कैसा है, मटेरियल की प्रॉपर्टी सेम है। इसका मतलब कि हमारा ये मटेरियल होमोजेनस होगा। सिमिलरली y डायरेक्शन, x डायरेक्शन में भी देखो, 3 3 3 डायरेक्शन 1 1 1। इसका मतलब कि ये मटेरियल होमोजेनस है। बट क्या ये मटेरियल आइसोट्रॉपिक है? बिल्कुल नहीं, आइसोट्रॉपिक नहीं है। 1 पॉइंट पे देखो, इधर 3 है, इधर 5 है, इधर 1 है। अगर सेम रहता एक पॉइंट पे तभी तो उसको आइसोट्रॉपिक बोलते, अभी सेम नहीं है। इसका मतलब है मटेरियल कैसा है, ये मटेरियल आइसोट्रॉपिक नहीं है, होमोजेनस है बट आइसोट्रॉपिक नहीं है, ये आइसोट्रॉपिक है बट होमोजेनस नहीं है। तो हुक्स लॉ किसके लिए डिफाइंड है? हुक्स लॉ ऐसे मटेरियल के लिए डिफाइंड है जो होमोजेनस भी हो और आइसोट्रॉपिक भी हो, यानी कि इन दोनों का कॉम्बिनेशन हो। तो हम लोग देखते हैं हुक्स लॉ किसके लिए डिफाइंड है। हुक्स लॉ डिफाइंड है इस मटेरियल के लिए, ये दोनों रहेगा। मान लो पॉइंट नंबर 1, पॉइंट नंबर 2, पॉइंट नंबर 3, 5 मेगापास्कल, 5 मेगापास्कल, 5 मेगापास्कल, 5 मेगापास्कल, 5 मेगापास्कल, 5 मेगापास्कल, एंड सिमिलरली दिस इज 5 5 5। पॉइंट नंबर 1, पॉइंट नंबर 2, पॉइंट नंबर 3, दिस मटेरियल इज आइसोट्रॉपिक। यस, दिस इज आइसोट्रॉपिक। पॉइंट नंबर 1 इज आल्सो एट पॉइंट नंबर 1, पॉइंट नंबर 2 एंड पॉइंट नंबर 3, द प्रॉपर्टीज आर सेम इन ऑल डायरेक्शन। सो दिस मटेरियल इज आइसोट्रॉपिक। सो दिस मटेरियल इज आइसोट्रॉपिक, isotropic. So what about homogeneous? So fixed direction x, x direction में देखो, 1 point पे भी 5, 2 point पे भी 5, 3 point पे भी 5. इसका मतलब कि x में homogeneous है, y में homogeneous भी, y में भी देखो 5 5 5, z में 5 5 5. इसका मतलब क्या है कि हमारा material homogeneous भी है, homogeneous भी है। इसका मतलब कि Hooke's law इस material पे क्या होगा, apply हो सकता है। होमोजेनिटी और आइसोट्रॉपिसिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, अगर आपसे ये क्वेश्चन कोई पूछे कि क्या एवरी मटेरियल होमोजेनस है तो आइसोट्रॉपिक होगा, बिल्कुल नहीं। पिछले अभी तो देखा था, तो इससे पहले कि आइसोट्रॉपिक था लेकिन होमोजेनस नहीं था, फिर होमोजेनस था लेकिन आइसोट्रॉपिक नहीं था। तो ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि कोई मटेरियल आइसोट्रॉपिक हो तो होमोजेनस होना जरूरी हो, ऐसा कोई जरूरत नहीं है। अगर कोई मटेरियल होमोजेनस है तो आइसोट्रॉपिक होना उसके लिए कोई जरूरी नहीं है। हमें ऐसा मटेरियल चाहिए हुक्स लॉ लगाने से पहले जो इस टाइप का मटेरियल हो, माय फ्रेंड, आइसोट्रॉपिक एंड होमोजेनस मटेरियल होना चाहिए, तब जाके आप हुक्स लॉ लगाओगे। तो इंटरव्यू में बहुत बार ऐसे पूछे गए हैं, जैसे ही आप हुक्स लॉ बोलोगे, आइसोट्रॉपिसिटी और होमोजेनिटी की जो बेसिक फंडा है उसको आपको क्लियर करके बताना पड़ेगा उनको, तब जाके वो आपको सिलेक्शन करवाएंगे। नाउ लीनियरली इलास्टिक मीन्स व्हाट? द मटेरियल इज लीनियरली इलास्टिक। नाउ द थर्ड वर्ड इन द हुक्स लॉ, that is for an isotropic homogeneous and linearly elastic material, the stress is directly proportional to strain up to proportional limit. So what is the third word? Linearly elastic. So what is this linearly elastic means? This means if you elongate the material, if you draw the stress strain diagram, of this material, then this will follow a line. This will follow a line. Or you may say linear elastic means force is directly proportional to delta. अगर आपका जो force आप applied load लगा रहे हो, अगर वो delta पे proportional होता है तो आपका material को क्या बोल देंगे हम लोग? लीनियरली इलास्टिक। जस्ट लाइक स्प्रिंग में आप देख रहे हो कि लीनियर स्प्रिंग होता है, प्रोपोर्शनल स्प्रिंग होता है। तो अभी लीनियर स्प्रिंग में हम लोग क्या देखते हैं? यही वाला केस देखते हैं, फोर्स इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू चेंज इन लेंथ। और ऐसे मटेरियल का जब स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम बनाओगे ना, देन यू विल गेट दिस। तो स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम ऑफ दिस टाइप ऑफ मटेरियल, यू विल ऑब्टेन दिस टाइप ऑफ डायग्राम। तो दिस टाइप ऑफ मटेरियल इज नोन एज लीनियरली इलास्टिक मटेरियल। हुक्स लॉ इज वैलिड फॉर दिस
एंड दिस मटेरियल कम कलेक्टिवली, अगर आपको लिनियरली इलास्टिक भी होना चाहिए मटेरियल और आपका आइसोट्रॉपिक होमोजेनिटी मटेरियल भी होना चाहिए, तब जाके आप बुक्स को अप्लाई करोगे माई फ्रेंड। सो मेरे ख्याल से सेशन को एंड करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप लाइक शेयर कर सकते हैं, अगर आपको कुछ समझ में ना आए तो आप कमेंट कर सकते हैं।